हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर वाफियत से होंगे। तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं। आज का व्लॉग ये है कि कल इमाम जाफ़र सादिक की नियाज़ है, तो रात को नियाज़ पकनी है, तो इसलिए हमने जाना अपने शहर महमूद कोट राशन लेने। तो उसके बाद आते हैं, आपसे मिलते हैं। यहाँ पर ठंड ही बहुत है, आप देख रहे होंगे। तो इधर मैं शहर आया अपने दोस्त की दुकान पे, राशन लेना था नियाज़ का। तो इनसे राशन लेने के बाद उसके बाद मैं आया यहाँ पर बेकरी में। हमारे इलाके की मशहूर है आलिशान की मिठाई, जो भी प्रोडक्ट है कमाल की है, हमारे इलाके की मशहूर है। इनसे मैंने अंडे लिए। तो उसके बाद मेडिकल स्टोर से मैंने गाय के लिए दवाई ली। तो फाइनली गाइस, मैं अपने शहर से होके आ गया। कुछ राशन लेना था नियाज़ के लिए, वो भी लेकर आ गया, और जानवरों के लिए मेडिसिन लेनी थी, वो भी लेकर आ गया। मैंने कुछ क्लिप ऐड की हैं अपने शहर के, क्योंकि वहाँ पर शोर बहुत था, तो बाद में वॉइस ओवर कर दूंगा मैं। तो थंबनेल में मेरे पैसे देखे होंगे, जो कि मुझे हर हफ्ते मिल जाते हैं दूध वाले से। तो आपको पता है सरकारी नौकरी का तो हर महीने मिलते हैं, वो 30 या 35 हज़ार होते हैं, उससे गुजारा कहाँ होता है। ये अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा कारोबार है, अपनी नीयत से बंदा करे और देखभाल से करे तो अच्छी प्रॉफिट है। जो ये कारोबार करना चाहे डेयरी फार्म का, तो अच्छा कारोबार है। छोटे से शुरू करे, एक्सपीरियंस ले तो बंदा बाद में बड़ा कर सकता है। तो आपको पता है अपने मुल्क के हालात के, तो सरकारी नौकरी है, कम से कम 30 या 35 हज़ार तनख्वाह होती है, पता ही नहीं चलता, आई और चली गई। बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके यहाँ 1 किलो दूध कितने का है। हमारे यहाँ तो 130 या 20 चल रहा होता है। तो आप ज़रूर बताइएगा आपके यहाँ कितने किलो है दूध। तो गाइस, व्लॉग को करते हैं यहाँ पर एंड। नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे, इजाज़त चाहूँगा। खुदा हाफिज़।